आप ये जो मशीन देख रहे हो ना, जो अपने आप कदम ले रही है, ये कोई सीजीआई नहीं है, मतलब कंप्यूटर ग्राफिक्स नहीं है। ये रियल में एक मशीन है। इस मशीन का नाम है ये जो स्क्रीन पे आ रहा है। इसको पढ़ना कैसे है, इसकी रिसर्च मैंने नहीं करी। 1979 की ये मशीन है और सोवियत यूनियन की मशीन थी। अब होता क्या था कि आज से 40-50 साल पहले माइनिंग बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट थी। आज भी है वैसे तो, माइनिंग आप समझते ही होगे। तो उस टाइम पे जमीन को खोदना और उसको हटा के कहीं और रखना, मिट्टी को, बहुत ही इंपॉर्टेंट टास्क था। लेकिन ऐसा तो है नहीं कि आप इसे फावड़े से कर लोगे, थोड़ी थोड़ी मिट्टी करके। बहुत बड़ी बड़ी मशीन्स लगती थी और प्रॉब्लम ये थी कि जैसे जैसे आप खोद रहे हो तो मिट्टी होगी सॉफ्ट, और टायर वाले जो मशीन्स होती हैं वो उसमें काम नहीं आती थी, क्योंकि टायर जो है वो धंस जाता था। फिर उसको निकालना, आगे चलाना बहुत ही डिफिकल्ट टास्क था। इसीलिए 1908 में ऑस्कर मार्टिन को ये ख्याल आया कि भाई टायर से तो काम चल नहीं रहा, ट्रैक से भी काम चल नहीं पाएगा, तो क्यों ना हम मशीन्स को आदमियों की तरह चलाएं, क्योंकि आदमी तो चल पाते हैं मिट्टी में भी। और ऐसे ही पहली वॉकिंग ड्रैग लाइन